पीजीआई रोहतक स्टेनोटाइपिस्ट एंड स्टोर कीपर टाइपिंग टेस्ट। इस वीडियो में बात करेंगे पीजीआई रोहतक में स्टेनोटाइपिस्ट और स्टोर कीपर के टाइपिंग टेस्ट कब होंगे। क्या लाडो हमारी नमस्ते नमस्कार, मैं उपासर, आप देख रहे हैं कारमाजू। तो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर नोटिस आ चुका है कि टाइपिंग टेस्ट कब लिया जाएगा, स्टेनो का और स्टोर कीपर का। इसी साथ कैटेगरी वाइज भी नंबर दे दिए गए हैं। बहुत सारे लोगों के सवाल हैं कि इसमें जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट के नंबर नहीं है मेरिट वाइज, तो जितने भी कैंडिडेट बचेंगे वो सारे जनरल में ही हैं। तो पहले देख लेते हैं आपका टाइपिंग टेस्ट कब है। तो यहाँ पर आपका जो टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा तो वो होगा 11 अगस्त को। 12 तारीख को आपके टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आ जाएगा। 17 अगस्त को होगा जो स्टेनोटाइपिस्ट हैं उनका शॉर्ट हैंड एंड ट्रांसक्रिप्शन। 23 अगस्त को रिजल्ट आएगा शॉर्ट हैंड टेस्ट का। और 23 अगस्त को ही जो आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी स्टोर कीपर की पोस्ट के लिए, जो कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट पास कर लेंगे। और 24 अगस्त को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी स्टेनोटाइपिस्ट का, जो कि स्टेनोग्राफी को क्वालिफाई कर लेंगे। अब बात आती है कि टाइपिंग के लिए कितने लोगों को बुलाएंगे। तो एक पोस्ट के लिए 5 लोगों को बुलाएंगे, वो आपको वीडियो में आगे बताएंगे टोटल कितने कैंडिडेट आएंगे और किस नंबर तक के कैंडिडेट आ सकते हैं। यहाँ पर लिखा इन ऑर्डर ऑफ मेरिट। और बहुत जल्दी आपको कट ऑफ भी मिल जाएगी, साथ ही कौन से वेन्यू पे आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, स्टेनोग्राफी टेस्ट होगा और कितने नंबर वाले बच्चों को बुलाया जाएगा, वो सब चीज़ें आपको यूनिवर्सिटी वेबसाइट में मिल जाएंगी। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि कितने % आपके चांस हैं कि आपका टाइपिंग टेस्ट में नंबर आ सकता है। तो ये पोस्ट है स्टोर कीपर की और स्टेनोटाइपिस्ट की। तो यहाँ पर 5 गुना लिखा है, तो 25 पोस्ट हैं। 25 का 125 प्लस ही आएगा, क्योंकि लास्ट नंबर पे जितने बच्चे होंगे उन सबको बुलाया जाएगा, तो हो सकता है कि वो 125 प्लस हो। तो अब आपको कैटेगरी वाइज भी नंबर दिखा देते हैं कि आपके कितने % चांस है कि आपका टाइपिंग में नंबर आ सकता है। आपको एक चीज़ और बता दें कि जनरली होता ये है कि अगर अदर कैटेगरी का कैंडिडेट है और जनरल कैटेगरी में उसके नंबर आते हैं तो उसको जनरल कैटेगरी में काउंट कर लिया जाता है। लेकिन पीजीआई रोहतक की जो लास्ट रिक्रूटमेंट हुई थी क्लर्क की, स्टेनो की, डेटा एंट्री ऑपरेटर की, वहाँ पर जनरल वाले बच्चे जनरल में थे और अदर कैटेगरी के बच्चे अदर कैटेगरी में थे, चाहे अदर कैटेगरी वाले कैंडिडेट के जनरल के बराबर नंबर हो या जनरल के कट ऑफ से ज़्यादा हो। इस बात के लिए यूनिवर्सिटी में केस भी हुआ था और उनकी वेटिंग लिस्ट की ज्वाइनिंग पेंडिंग भी है। अगर आप उस केस के बारे में जानना चाहते हैं, उस केस का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब ये यूनिवर्सिटी डिसाइड करेगी कि वो कैटेगरी में ही काउंट करेंगे या फिर मेरिट के हिसाब से अदर कैटेगरी को जनरल में बुलाएंगे, वो बाद की बात है। स्टोर कीपर में जनरल की 7 पोस्ट हैं, 35 लोगों को बुलाएंगे। और अभी तक यूनिवर्सिटी ने ये नहीं बताया कि कितने बच्चे स्टोर कीपर में हैं, कितने स्टेनो में हैं और कितने दोनों में हैं। तो किस तरह से आपका कंपटीशन होगा। तो एक बार ये मान लेते हैं कि सारे बच्चे स्टोर कीपर में है, तो जनरल की 7 पोस्ट के हिसाब से बुलाएंगे 35 को। तो देखिए 61 नंबर तक होते हैं 27, करने हैं 35, तो आगे हैं 13, तो टोटल 40 लोगों को बुलाया जा सकता है। ये ज़रूरी नहीं कि 60 ही हो, 60 से कम भी हो सकता है। ज़्यादातर चांस है कि 60 से कम ही आएगा, 57, 58, 59 तक, क्योंकि कुछ एक कैंडिडेट इसमें स्टेनो के भी होंगे। लेकिन आप इतना मान के चलिए कि अगर किसी ने स्टेनो का भरा है तो स्टोर कीपर का तो भर ही सकता है, क्योंकि स्टेनो के लिए आपके पास एक स्किल सेट होना चाहिए और स्टोर कीपर के लिए सिर्फ टाइपिंग मांगी गई है। तो एक बार मान लेते हैं कि सारे कैंडिडेट इतने ही हैं, तो इसके हिसाब से जिसके जनरल कैटेगरी में 60 नंबर हैं उसका टाइपिंग में नंबर आ सकता है। 59, 58 और 57 मेरे हिसाब से थोड़ा मुश्किल है। उसके बाद अगर एससी की बात करें, एससी की 4 पोस्ट हैं, तो 4 के लिए बुलाया जाएगा 20 में। तो 20 के लिए आपकी 57 की कट ऑफ जा सकती है। आप अगर इसमें से स्टेनो के बच्चे निकलेंगे कुछ, तो मैक्सिमम 56 या 55 तो हद है, 55 से नीचे नहीं जाएगी। इसी तरह से बाकी कैटेगरी का भी देख लेते हैं। बीसीए की 3 पोस्ट हैं, तो बीसीए के बुलाए जाएंगे 15। तो बीसीए की हो सकती है 60 और जो जा सकती है हद से हद वो 59 होगी। इससे नीचे इसके जाने के बहुत ही कम चांसेज हैं। उसके बाद बीसीबी की 3 पोस्ट हैं, तो यहाँ पर भी 15 को बुलाया जाएगा। तो 15 के हिसाब से ये भी जाता है 59 पे, तो यहाँ पर भी 58, 57 के चांसेज हैं। अगर अब ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस की हैं 3 पोस्ट, यहाँ भी 15 को बुलाया जाएगा।
और ये जा सकता है 62 या फिर हद से हद 61 तक। तो इस तरह से आपको काफ़ी हद तक आइडिया लग जाएगा कि अगर आपके नंबर यहाँ तक हैं या 1 या 2 नंबर कम है तो आपके चांसेज हैं कि आपका टाइपिंग टेस्ट में नंबर आ जाए। उसके बाद जो लोग टाइपिंग टेस्ट में पास होंगे, स्टोर कीपर की या स्टेनो में पास होंगे, स्टेनो की पोस्ट के लिए, उनको सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर दिए जाएंगे। अब एक बार बता देते हैं कि वो कैसे काम करेगा। जैसे जनरल की 7 पोस्ट हैं और मान लेते हैं कि 35 में से 22 लोग पास हो जाते हैं, तो यहाँ पर 62 वाले कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। अगर ये पास हो जाता है, इसको 5 नंबर मिलेंगे और इसके नंबर हो जाएंगे 67। तो ये 63 भी क्रॉस कर देगा, 64 भी, 65 भी, 66 भी, अगर इन लोगों को सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर नहीं मिले। क्योंकि पीजे होता है कि लास्ट भर्ती में बहुत सारे लोग अच्छे खासे नंबर लेके भी रह गए थे, जिसमें से 70-71 वाले बहुत सारे बच्चे हैं, लेकिन 66 वाले बच्चे का भी जनरल में नंबर आया। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे कि क्या सारी कहानी है, आपका नंबर आएगा नहीं आएगा, आपसे ऊपर कितने बच्चे हैं। और आपसे दरख्वास्त है कि कृपया ये ना कहें कि एक्सेल भेज दें। जो भी अपडेट रहेगी, जैसे बुलाया जाएगा, उसके हिसाब से हम आपको बताते रहेंगे। तो आप हमारे साथ बने रहिए, आपको सारी चीज़ें टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।